Hello and welcome to Next IS. This is our new initiative where we will be discussing weekly current affairs, subject wise. So today we are going to discuss the current affairs of environment and ecology from the week 22nd Feb to 28th Feb. So let's start the discussion. So this is the contents of the discussion that we are going to take today. So first of all, we will be taking WCCB revises Asia Environmental Enforcement Award 2020. Then we'll be taking Carbon Watch. It's an app that has been launched. So we'll be discussing it in detail. Then we will be discussing Kola. Then we have a Kandla forest, then black footed ferret, Mandovi river, adjunct stocks. And then we will move to Solar Gigawatt Club, black necked cranes, International Commission on Large Dams, Kalpat Wildlife Sanctuary, coffee cultivation in India, Karakal, and bathymetric study of Indian islands. So we have few number of topics that has been covered from the past week. So let's start the discussion one by one and we will see what is important from the prelims perspective as well as mains perspective. And apart from that, I will try to give you the add-ons that will be available, like if there is a good image or if there is anything that is that can be added in from your prelims perspective or from your mains perspective. So the first topic is WCCB revises Asia's Environmental Enforcement Award 2020. So what is this WCCB? It is the Wildlife Crime Control Bureau. It has received the fifth Environmental Enforcement Award in 2020. Who awarded this? It is being awarded by UNEP, right? So isme dekho prelims ke hisab se important kya ho gaya ki ek to ye award, kaun sa award? Fifth Asian Environmental Enforcement Award. It has been awarded by whom? It is being awarded by UNEP. Kisko mila hai India mein? WCCB. What is WCCB? Wildlife Crime Control Bureau. Right? Kis category mein mila hai? It has been awarded in the innovation category. And this is not the first time that WCCB has been awarded this in this category. It was done in 2018 also. So there can be a statement in prelims where they will be saying that for the first time WCCB has been awarded the Asian Environmental Enforcement Award, then that statement will be wrong because it is not the first time, right? So ऐसी छोटी छोटी minor details को आपको ध्यान रखना है prelims के हिसाब से, क्योंकि हमने previous year कुछ आप last past trends कुछ देखेंगे तो UPSC ने continuous ऐसे questions पूछे हैं that this is the first summit or this was started in this year, जो कि बहुत far fledged होते थे कि 2011 में कुछ चीज start हुई है, 2017 में वो हम discuss कर रहे हैं, 18 में discuss कर रहे हैं, so we'll be covering it कि आपको ऐसी माइन्यूट डिटेल इन स्लाइड्स में से, इन करंट अफेयर्स में से जरूर आपको अपने नोट्स में नोट डाउन कर लेनी चाहिए. ये यहाँ पे जैसे आपको थ्री स्टेटमेंट्स में गिवन है, यू कैन ऑलवेज मेक इट लाइक कि स्मॉल स्मॉल थिंग्स कि व्हाट इज दिस, यू कैन जस्ट राइट द एशियन एनवायरमेंटल अवार्ड्स, एनवायरमेंटल एनफोर्समेंट अवार्ड्स, इट इज बींग गिवन बाय यूएनईपी, राइट? इंडिया में किसको मिला है? डब्ल्यूसीसीबी को. सो दैट कैन बी द थिंग एंड इट इज द सेकेंड टाइम दे हैव गॉन. सो जरूरी नहीं है कि आपको वोकैबुलरी यूज करनी है अपने नोट्स बनाते वक्त, जस्ट ट्राई टू फोकस कि आपकी जो भी इंपॉर्टेंट चीज है आप उसे कवर कर लें. सो नाउ लेट्स मूव टू द टॉपिक. सो व्हाट इज दिस एशियन एनफोर्समेंट एनवायरमेंटल एनफोर्समेंट अवार्ड? इट इज बीइंग गिवन बाय यूएनईपी इन कोलैबोरेशन विद यूएन ऑफिस ऑन ड्रग्स एंड क्राइम एंड साइट्स, इंटरपोल एंड वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन, राइट? सो ये ऑर्गेनाइजेशन याद रखनी पड़ेंगी अगर ये अवार्ड इन केस आता है तो. सो मेजर क्या है? यूएनईपी, उसके अलावा UN Office on Drugs and Crime, then we have CITES, then we have Interpol and World Custom Organization. It recognizes efforts to curb crime against environmental, like illegal trade in wildlife and plastic waste. Then what is this WCCB, Wildlife Crime Control Bureau? Iska naam hamesha se Wildlife Crime Control Bureau nahi tha. It was started in 2017. Established as a tiger and other endangered species crime control bureau. So first of all, our major focus initially was on the tigers, then the focus was shifted to all the wildlife, right? So aisa nahi hai ki iska naam hamesha se yahi tha, right? 2007 mein iska naam tha tiger and other endangered species, sirf endangered pe focus karta tha crime control bureau, but then in after later on we changed the name to the wildlife crime control bureau. Ab ye sabko, it's a major organization now. देन मूविंग टू द सेकेंड पॉइंट कि ये किसके अंडर आती है. जब भी हम किसी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में, स्कीम के बारे में पढ़ते हैं, सो हमारा फोकस किस चीज़ पे होना चाहिए? बहुत छोटी छोटी चीज़ें होती हैं कि एक तो इसके की फीचर्स क्या हैं, सबसे पहले कि स्टार्ट कब हुआ, किसके अंडर आता है, इसके की फीचर्स क्या हैं, राइट? इतना ही प्रीलिम्स के हिसाब से इतना ही इंपॉर्टेंट है. अगर हम मेंस की बात करें तो कोई भी स्कीम पढ़ रहे हैं या ऑर्गेनाइजेशन पढ़ रहे हैं तो ऑर्गेनाइजेशन जो है कि जो इंटरनेशनली बहुत ही एक्लेम्ड होंगी, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, बड़ी ऑर्गेनाइजेशन होंगी, उनके बारे में जनरली आईआर से रिलेटेड क्वेश्चन आपके पास आ सकता है. बट
एनवायरनमेंट पोर्शन में जरूरी नहीं है कि आपके पास इतनी, क्योंकि इट्स नॉट अ दैट बिग ऑर्गेनाइजेशन कि जिसके ऊपर पूरा की पूरा 15 मार्क्स का है, 12 मार्क्स का है, 10 मार्क्स का क्वेश्चन पूछा जा सके, राइट। सो इट इज हेडक्वार्टर्ड इन न्यू दिल्ली। नाउ दिस इज इंपॉर्टेंट, ऑपरेशन वाइल्डनेट वॉज इनिशिएटेड बाय दिस ऑर्गेनाइजेशन WCCB। इट वार्न्ड ऑफ पोटेंशियल ट्रेडर्स एंड ब्रॉट इन ऑफेंडर्स बाय सिंक्रोनाइजिंग एफर्ट्स ऑफ वेरियस स्टॉक होल्डर्स। सो क्या किया इन्होंने, जो भी पोटेंशियल ट्रेडर्स थे उन्हें सिंक्रोनाइज करके, जो डिफरेंट डिफरेंट स्टेक होल्डर्स थे, जहाँ पे भी आपका रजिस्ट्रार उनका जहाँ पे भी एंट्री हो रखी थी कि ये पोटेंशियल ट्रेडर्स हो सकते हैं, उन सबको वार्न ऑफ किया। सोशल मीडिया और ऑनलाइन पोर्टल्स को यूज़ करते हुए ट्रेड्स के बारे में पता लगाया। इट रिजल्टेड इन सीजिंग अ रेंज ऑफ वाइल्ड लाइफ कमोडिटीज एंड वाइल्ड लाइफ स्पीशीज लाइक पेंगोलिन्स, राइनोहॉर्न्स। सो दीज आर स्पीशीज आर वेरी इंपॉर्टेंट। अब जैसे आपको बारे में आपने देखा होगा रिसेंटली, पेंगोलिन इज इन द न्यूज़ कंटिन्यूसली। पेंगोलिन इज द मोस्ट ट्रेडेड एनिमल, राइट। पेंगोलिन्स आपको पता होगा, पेंगोलिन्स के यू मस्ट हैव रेड अबाउट इट, ये हमने लास्ट टाइम पहले भी हमने कवर किया हुआ है। सो पेंगोलिन्स की काफ़ी ज़्यादा हार्ड स्किन होती है, दे टर्न इन टू बॉल लाइक स्ट्रक्चर, राइट, टू सेव देमसेल्स फ्रॉम देयर प्रेडेटर्स लाइक टाइगर्स। इवन द टाइगर्स एंड लायंस, बिग प्रेडेटर्स, कैन नॉट पेनिट्रेट देयर, जो इनके स्किन शेल्स होते हैं, दे आर लाइक दे हैव अ स्किन शेल ऑन देयर बॉडी एंड दे कन्वर्ट देमसेल्फ इन टू बॉल। जैसे उनके पास कोई भी प्रेडेटर आता है वो एक बॉल शेप में आ जाते हैं, सो दैट कि उनके टीथ के थ्रू इसे पेनिट्रेट ना किया जा सके, राइट। देर आर टू टाइप्स ऑफ पेंगोलिन दैट आर फाउंड इन इंडिया, दैट इज इंडियन पेंगोलिन एंड द चाइनीज पेंगोलिन। इनके बीच में डिफरेंस क्या होता है ये आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए, क्योंकि इस बार के आपने प्रीलिम्स में जो क्वेश्चन देखा होगा, द क्वेश्चन वॉज ऑन द एलिफेंट्स, एशियन एलिफेंट, इंडियन एलिफेंट्स एंड द अफ्रीकन एलिफेंट्स। सो इस तरीके से अगर कोई भी चीज़ न्यूज़ में है और उसके डिफरेंसेज भी न्यूज़ में है, आई एम नॉट सेइंग दैट यू हैव टू गो फार फ्लैश कि आप हर चीज़ को बैठ के सर्च करो, बट यू शुड फोकस ऑन दीज काइंड ऑफ थिंग्स। देन राइनो हॉर्न्स आर ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, देन वी हैव पैराकेट्स, टर्टल्स, सो दीज आर ऑल द इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ एनिमल्स दैट आर बींग कवर्ड अंडर द ऑपरेशन वाइल्ड लैंड नेट 2। ओके, देन वी मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक, दैट इज कार्बन वॉच। अब ये कार्बन वॉच है क्या, बेसिकली इट इज द इंडियाज फर्स्ट ऐप टू एक्सेस वंस कार्बन फुटप्रिंट। कार्बन फुटप्रिंट को एक्सेस करने के लिए इंडिया की पहली ऐप है, किसने लॉन्च की है, चंडीगढ़ में लॉन्च की गई है, राइट। सो इट विल आस्क, बेसिकली इसमें क्या है कि डेटा आपको खुद फीड करना है, सो यू हैव टू फीड डेटा ऑन फोर पार्ट्स। फोर पार्ट्स क्या हैं आपके, व्हाट इज योर वाटर इनटेक, वाटर इनटेक नॉट जस्ट बाय ड्रिंकिंग, बेसिकली इट इज टॉकिंग अबाउट द कंजप्शन ऑफ द वाटर, कि आपने किस किस फॉर्म में वाटर कंजप्शन किया। आप यू टू का बाद, यू वॉश योर क्लोथ्स, यू वॉश योर कार, देन एवरीथिंग इज इंक्लूडेड इन योर वाटर कंजप्शन, राइट। देन द सेकेंड इज एनर्जी कंजप्शन। एनर्जी कंजप्शन क्या हो सकता है, मंथली इलेक्ट्रिसिटी यूनिट्स कंज्यूम्ड, सोलर एनर्जी यूनिट्स कंज्यूम्ड, सो दीज आर ऑल पार्ट ऑफ योर एनर्जी कंजप्शन। देन वी हैव द वेस्ट जनरेशन। वेस्ट जनरेशन इज अमाउंट ऑफ वेस्ट प्रोड्यूस बाय एन इंडिविजुअल एंड द फैमिली इज टू बी इनपुटेड बाय देमसेल्फ। उसके बेसिस पे, इन चारों के बेसिस पे क्या डिसाइडेड किया जाएगा कि आपका कार्बन फुटप्रिंट क्या है। सो व्हाट इज द कार्बन फुटप्रिंट, कार्बन फुटप्रिंट इज बेसिकली द अमाउंट ऑफ ग्रीन हाउस गैस, यस, द कार्बन फुटप्रिंट इज द अमाउंट ऑफ ग्रीन हाउस गैस दैट वन पर्सन एमिट्स बाय द यूज प्रोड्यूस यूज एंड यूज ऑफ द प्रोडक्ट। सो बेसिकली अगर कोई भी प्रोडक्ट आप यूज़ कर रहे हैं, इवन इफ़ यू आर वॉचिंग दिस वीडियो ऑन योर यूट्यूब, सो इस प्रोडक्ट इसमें भी आप कुछ ना कुछ कार्बन फुटप्रिंट आपका रिलीज हो रहा है। किस फॉर्म में आपका कार्बन फुटप्रिंट रिलीज हो रहा है, इफ आई आस्क यू, सो देखो बहुत सारी चीज़ें हैं। इफ यू आर जस्ट वॉचिंग अ वीडियो तो आपको लग नहीं रहा होगा कि हम कहाँ कार्बन फुटप्रिंट रिलीज कर रहे हैं, बट फर्स्ट ऑफ ऑल यू आर कंज्यूमिंग इलेक्ट्रिसिटी, सो यूर इलेक्ट्रिसिटी इज बींग जनरेटेड यूजिंग द कोल, सो वहाँ पे आपका कार्बन इमिजन हुआ, कुछ ना कुछ उसके रिलेटेड CO2 रिलीज हुआ होगा, ग्रीन हाउस गैस रिलीज हुई होगी, राइट। देन यू आर वॉचिंग इट ऑन द फोन, जिस फोन पे या लैपटॉप पे आप इस वीडियो को देख रहे हैं उसके प्रोडक्शन में कुछ कार्बन लगा होगा, राइट। जो इंटरनेट सर्विस आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, उस इंटरनेट सर्विस को प्रोवाइड करने के लिए काफ़ी ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर लगा होगा, इंटरनेट के जनरेशन के लिए, बाकी चीज़ें, सैटेलाइट्स, जो भी चीज़ यूज़ हो रही है उस सब में, उन सब की प्रोडक्शन में कहीं ना कहीं आपने कार्बन रिलीज हुआ होगा, देन एंड प्रोडक्ट। सो इन सब चीज़ों में जहाँ पे भी कार्बन रिलीज हो रहा है, इन सब के कम्बिनेशन को हम बोलते हैं कि ये आपका कार्बन फुटप्रिंट है। सो अभी आपने जो 5 मिनट की वीडियो देखी, उस 5 मिनट में आपने जितना भी कार्बन रिलीज किया वो आपका कार्बन फुटप्रिंट हो गया, राइट। सो अब ये जो ऐप है ये किस चार बेसिस पे कार्बन फुटप्रिंट को मेजर करेगी, ये किन चार चीज़ों पे आपसे इनपुट लेगी, ये इंपॉर्टेंट है। ये फर्स्ट ऑफ ऑल वाटर, सेकेंड इज एनर्जी, थर्ड इज वेस्ट जनरेशन दैट यू हैव जनरेटेड, एंड द लास्ट इज ट्रांसपोर्ट। सो वैसे भी हमारा जो मेजर वाटर फुटप्रिंट, कार्बन फुटप्रिंट होता है वो इन्हीं तीन फॉर्म्स में होता है, दैट इज वाटर, सॉरी चार फॉर्म्स में, वाटर, एनर्जी, वेस्ट एंड ट्रांसपोर्ट।
व्हीकुलर मूवमेंट के, आप बाइसिकल यूज़ की, बाइसिकल में भी ऐसा नहीं है कार्बन फुटप्रिंट नहीं है, कहीं ना कहीं उससे भी रिलेटेड कार्बन फुटप्रिंट एसोसिएटेड है, उसके टायर्स बने हुए हैं, रबराइज टायर्स हैं, साइकिल मैन्युफैक्चरिंग में कहीं ना कहीं कार्बन फुटप्रिंट गए, बट जो उसकी साइकिल है, लाइफ साइकिल है साइकिल की, जो आप उसे यूज़ कर रहे हो, सो क्या वो उस कार्बन फुटप्रिंट को न्यूट्रलाइज कर पा रही है, नहीं कर पा रही है, इस बेसिस पे हम पता लगाएंगे कि ओवरऑल इस साइकिल का कार्बन फुटप्रिंट क्या रहा, राइट? सो बेस्ड ऑन द डाटा कार्बन फुटप्रिंट इज ऑटोमेटिकली कैलकुलेटेड बाय द ऐप, द एप्लीकेशन विल प्रोवाइड इन्फॉर्मेशन सच एज नेशनल एंड वर्ल्ड एवरेज ऑफ द एमिशन एंड द इंडिविजुअल लेवल ऑफ एमिशन जनरेशन। सो बेसिकली यू सी द कार्बन फुटप्रिंट, तो इसमें क्या क्या इंक्लूडेड हो जाता है, इलेक्ट्रिसिटी, ट्रांसपोर्ट, ऑफसेट्स, देन वी हैव द वेस्ट जनरेशन, देन रिसाइकलिंग, गैस, फ्यूल, और इनकी वजह से एमिशंस क्या निकलते हैं, एमिशन कैन बी CO2, CH4, जो भी हमारी ग्रीन हाउस गैसेज हैं, राइट? देन मूविंग टू द नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट टॉपिक इज इज इट रिलेटेड टू द बायोडाइवर्सिटी, बायोडाइवर्सिटी से रिलेटेड है, क्यों न्यूज़ में थी, बेसिकली वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, इट्स अ ऑस्ट्रेलियन स्पीशीज, द स्पीशीज नेम इज कोयला, राइट? कोला, इसका साइंटिफिक नेम आई डोंट रिकमेंड यू टू लर्न, ठीक है, याद भी नहीं होंगे, रोज हर मतलब न्यूज़पेपर में एवरी वीक यू विल फाइंड बेसिकली 3 to 4 स्पीशीज इन द न्यूज़पेपर इन वन वे और द अदर दैट आर इन द न्यूज़, सो सबके साइंटिफिक नेम वगैरह ये सब सर्च करने की जरूरत नहीं है, अंटिल एंड अनलेस कोई बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उसके साइंटिफिक नेम पे ही कहीं फोकस किया जा रहा है, आई वुड रिकमेंड दैट यू लीव दैट। सो इट्स एन ऑस्ट्रेलियन एनिमल, इसके अभी न्यूज़ में क्यों था, बिकॉज इसकी कुछ प्रोस्थेटिक्स चेंज कर, मतलब प्रोस्थेटिक सर्जरी के थ्रू लेग इम्प्लांट किया गया था एक कोयला में, राइट? सो इट इज़ द दिस इज द रीजन वाई इट वॉज इन द न्यूज, इट वॉज कवर्ड इन इंडियन एक्सप्रेस एंड मैनी अदर न्यूज़ पेपर। सो इट्स एन ऑस्ट्रेलियन एनिमल ऑफन कॉल्ड एज कोयला बियर, इट्स मार्सुपियल, मार्सुपियल का मतलब क्या होता है, दैट दे हैव अ पाउच फॉर द डेवलपमेंट ऑफ द ऑफ स्प्रिंग, यू विल फाइंड एन नंबर ऑफ वीडियोज एंड देर वॉज अ आर्टिकल फ्यू डेज बैक इन हिंदुस्तान टाइम्स ओनली वेयर इट वॉज शोइंग दैट वट आर दीज कोयला एंड हाउ दे आर मार्सुपियल्स, इनके जो बेबी बर्थ होती है जो वो एक पाउच के अंदर से दे डेवलप अ मैमल, राइट? दे हैव फर एंड दैट्स वाई दिस इज वन ऑफ द थ्रेट, रीजन फॉर द थ्रेट दैट द फर इज लाइक द फर ऑफ योर वूल और शीप, कोट्स वूल ऑफ द शीप, सो दैट्स वाई इट इज बींग किल्ड एंड द फर इज बींग टेकन आउट। सो दे हैव टोज दैट आर फ्यूज टूगेदर ऑन द फीट विच दे यूज टू कॉम देअर फर, सो इट इज अ लाइक वेरी स्पेसिफिक थिंग, आई डोंट थिंक यू नीड टू कवर दिस इन दिस मच ऑफ डेप्थ दिस एनिमल बिकॉज इट इज नॉट रिलेटेड टू इंडिया, बस आपको ज़्यादा से ज़्यादा ये पता होना चाहिए कोयला बियर है, ओके, कहाँ मिलता है, ऑस्ट्रेलिया में मिलता है, राइट? फेमस किस लिए है, उनके फर होते हैं इसलिए फेमस है, ओके, और मार्सुपियल्स होते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है, जनरली कवर होता रहता है न्यूज़पेपर में, सो ये आपको पता होना चाहिए। द अदर थिंग इज हैबिटेट, यूकेलिप्टस फॉरेस्ट में पाया जाता है, राइट? दिस स्लाइड्स विल बी प्रोवाइडेड टू यू, डोंट वरी अबाउट इट, यू कैन डाउनलोड द स्लाइड्स फ्रॉम द डिस्क्रिप्शन सेक्शन, यू कैन क्लिक ऑन द लिंक इन द डिस्क्रिप्शन सेक्शन एंड डाउनलोड द स्लाइड्स एंड रीड मोर अबाउट इट। आई विल ट्राई टू फोकस ऑन द इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स ऑफ द टॉपिक सो दैट कि आपका बहुत ज़्यादा टाइम ना लगे इन्हें कवर करने में, राइट? सो विल बी फॉलोइंग दिस मेथड ओनली कि मेरे को जो पेपर के हिसाब से व्हाट आई फील इज इंपॉर्टेंट फॉर यू गाइज, आई विल बी फोकसिंग ऑन दोज थिंग्स ओनली। IUCN की रेड लिस्ट की अगर हम बात करें, इट इज़ इन वनरेबल, सो वैसे भी ना क्रिटिकली एंडेंजर्ड है ना एंडेंजर्ड है, इट इज़ जस्ट वनरेबल, ओके। कंजर्वेशन इज लाइक टिपिकल मेथड्स एंड कंजर्वेशन के, ये आप किसी भी एनिमल के लिए यूज़ कर सकते हैं, केयरिंग एंड रिहेबिलिटेशन फॉर इंजर्ड, बिल्डिंग कोयला सेंचुरीज एंड रिजर्व, सेविंग यूकेलिप्टस ट्रीज, यहाँ पे ये अलग है सेपरेट क्योंकि इनका हैबिटेट क्या है, यूकेलिप्टस ट्रीज, राइट? सो बस जस्ट फोकस ऑन द इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स, अदरवाइज दीज आर द नॉर्मल थिंग्स। देन मूविंग टू द नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट टॉपिक इज टॉकिंग अबाउट द पंचगंगावली कांडला फॉरेस्ट, वेयर इट इज लोकेटेड, सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि वेयर दिस इज लोकेटेड, पंचगंगावली कांडला फॉरेस्ट, इट इज लोकेटेड इन द उडुपी डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटका, राइट? सो एक कांडला से आपको याद आएगा, कई बार यहाँ पे आपको कंफ्यूजन हो सकता है, कांडला पोर्ट इज इन गुजरात, बट द कांडला फॉरेस्ट इज वेयर, इट इज इन कर्नाटका, ये है क्या, इट्स अ मैनग्रोव फॉरेस्ट, which is the largest mangrove forest in India if I ask you, that is Sundarbans।
ओके सो एरिया किसी का भी याद करने की जरूरत नहीं है, जस्ट स्किप इट। कंजर्वेशन थ्रेट क्या है, इसके लिए ये इंपॉर्टेंट है कि दीज कांडला फॉरेस्ट आर अंडर थ्रेट बिकॉज ऑफ व्हाट, बिकॉज ऑफ द श्रिम फार्म्स दैट आर बीइंग क्रिएटेड। क्योंकि मैनग्रोव्स है, मार्शियन है, सो यहाँ पे श्रिम फार्म्स क्रिएट किए जा रहे हैं, उनकी वजह से इन फॉरेस्ट को कट कर दिया जाता है। सो दिस इज द वन ऑफ द इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट। ये आपके प्रीलिम्स में स्टेटमेंट डायरेक्टली भी आ सकती है, एंड इवन ये ऐसा नहीं है कि सिर्फ प्रीलिम्स में ही आ सकते हैं, यू कैन यूज सच काइंड ऑफ स्टेटमेंट्स इन योर मेन्स आंसर ऑल्सो। When you are talking about the biodiversity of an area and you are discussing the biodiversity, you can give an example that like because of the increase in the shrimp farms, the Kandla forest, Kandla mangrove forest are threatened, right? So that kind of thing can be used. Karnataka Biodiversity Board wants to declare expansion Kandla forest in the पंच गंगावली एस्चुरी एज अ बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स। सो बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स क्या होते हैं ये आपको पता होना चाहिए। बेसिकली इंडिया के अंदर चार बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट्स हैं, उनकी एक नेमर्स में एक अलग से डेफिनेशन दी है कि किस बेसिस पे हम हॉटस्पॉट्स को डिफाइन करते हैं, वो आपने अपने लोग अपने स्टैंडर्ड बुक्स में पढ़ लिया होगा आई थिंक। सो बेसिकली हम इंडिया में कौन कौन से चार हॉटस्पॉट्स हैं अगर मैं आपसे बात करूँ, सो द फोर हॉटस्पॉट्स आर हिमालयाज, वेस्टर्न घाट्स, देन वी हैव द सुंडालैंड, and the fourth one is Indo-Burma. So these are the four hotspots that are found in India. So other proposals क्या हैं इन बायोडाइवर्सिटी बोर्ड के, ये इतने इंपॉर्टेंट नहीं है। क्यों ये मैं ये क्यों कह रहा हूँ कि इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, बिकॉज दे आर स्टेट स्पेसिफिक। बट जो यहाँ पे आपको की फीचर्स दिए गए हैं उन्हें जस्ट गो थ्रू दैम वंस, क्योंकि हो सकता है कि मैप बेस्ड क्वेश्चन में कहीं ना कहीं आपके याद आ जाए। दे विल हेल्प यू। लाइक मैप बेस्ड क्वेश्चन में हो सकता है कि जरूरी नहीं है कि आपसे पंचांगली कंडला फॉरेस्ट के बारे में पूछा जाए, हो सकता है कि स्मृति वन के बारे में पूछ ले जाए। सो इट्स अ प्रपोजल टू डिक्लेयर द फॉरेस्ट इन उदुपी एज स्मृति वन इन मेमोरी ऑफ उदुपी पेजावर मुत्स लेट सीर, बहुत ही फेमस थे ये, विश्वेशा तीर्था स्वामी, ही हैज कंट्रीब्यूटेड अ लॉट फॉर द एनवायरमेंटल कंजर्वेशन इन कर्नाटका। राइट, देन कोदी बीच अ टर्टल नेस्टिंग सेंटर इन कुंदोपुर तालुक ऑफ कर्नाटका। सो कोदी बीच इज द, व्हाट इज कोदी बीच, कोदी बीच इज द टर्टल नेस्टिंग सेंटर। और कौन सा टर्टल नेस्टिंग सेंटर है जो हमेशा इंपॉर्टेंट रहता है, लाइक गहीरमाथा इन उड़ीसा और भितरकनिका और गहीरमाथा इन उड़ीसा। सो रिमेंबर दैट दिस इज ऑल्सो, कोडी बीच इज ऑल्सो अ टर्टल नेस्टिंग साइट इन कर्नाटका एंड इट नीड्स एडिशनल केयर। सो इसके बारे में भी यहाँ पे बात की गई है। देन दे आर टॉकिंग अबाउट द मैरीन रेस्क्यू सेंटर, एंड दिस इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट। द लास्ट पॉइंट इज अबाउट द मंकी मैनेज। सो दे आर स्टेट इज द कर्नाटका बोर्ड इज टॉकिंग अबाउट दैट दे विल प्रोवाइड 100% कंपनसेशन फॉर क्रॉप लॉस टू द फार्मर्स कॉस्ट ड्यू टू द मंकी मैनेज। सो जनरली मंकीज आर नॉट कंसिडर्ड वेन द क्रॉप लॉस वी टॉक अबाउट। नीलगाय, जैसे आपने यहाँ पे नॉर्थ इंडिया में सुना होगा नीलगायज के बारे में बात करते हैं। सो मंकीज वेरी रेयर थिंग कि कहीं पे मंकीज के बारे में ये कंसिडर किया जाए। सो कर्नाटका इज कंसिडरिंग दिस ऑल्सो। वट अबाउट द कांडला फॉरेस्ट, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया रिपोर्ट्स इन 2014 कर्नाटका हैज 300 हेक्टेयर्स ऑफ मैनग्रोव फॉरेस्ट। सो कर्नाटका हैज 300 हेक्टेयर्स ऑफ मैनग्रोव फॉरेस्ट। दे आर स्प्रेड ओवर थ्री कोस्टल डिस्ट्रिक्ट एट द कन्फ्लुएंस ऑफ फोर रिवर्स। सो यहाँ पे ये इंपॉर्टेंट है, जो कर्नाटका का मैनग्रोव फॉरेस्ट है वो कहाँ पे है। बेसिकली इट इज एट द कन्फ्लुएंस ऑफ फोर रिवर्स एंड थ्री कोस्टल डिस्ट्रिक्ट। सो कोस्टल डिस्ट्रिक्ट को अभी साइड में रख देते हैं। दिस फोर रिवर्स जिन पे ये मैंग्रोव फॉरेस्ट सिचुएटेड है वो कौन कौन सी हैं, अग्ननाशिनी, गंगावली, शरावती एंड वेंकटपुरा रिवर्स। राइट, सो दिस इज इंपॉर्टेंट। Then the long stretch of the dense and tall mangrove vegetation is locally known as Kandla or Sundar. So जो Kandla forest है basically ये इनका local name है, mangroves के लिए ये local name है। So just remember it when you, it can be a question in prelims again that if a name is given Kandla or Sundar generally refers to what? It is refers to as the mangrove vegetation locally where in Karnataka. Right, then moving to the next topic. नेक्स्ट टॉपिक इज ब्लैक फुटेड फेरेट। सो ब्लैक फुटेड फेरेट वाई इट इज इन द न्यूज, अगेन साइंटिफिक नेम इज नॉट इम्पॉर्टेंट। वट इज इम्पॉर्टेंट इज ब्लैक फुटेड फेरेट्स होते क्या हैं। बेसिकली ये न्यूज में इसलिए है क्योंकि एक ऐसा क्लोन के थ्रू, बाय द मैथड ऑफ क्लोनिंग, 30 ईयर्स ओल्ड डाइड फेरेट के क्लोन्स को यूज करके एक नया फेरेट डेवलप किया गया। सो इट्स अ वेरी बिग डिस्कवरी। उसका नाम क्या है, एलिजाबेथ एन। Right, the ferret name has been named as Elizabeth Ain, and these ferrets are also known as black-dyed ferret because of the distinctive black patches around their eyes. कहाँ पे मिलते हैं ये
ये मिलते हैं हमें प्रेरीज में। प्रेरीज कहाँ पे हैं आपको ये पता होना चाहिए, देज आर लोकेटेड इन नॉर्थ अमेरिका। सो दे आर फाउंड इन शॉर्ट और मिडल ग्रास प्रेरीज इन नॉर्थ अमेरिका एंड दे आर ओनली फेरेट स्पीशीज नेटिव टू द कॉन्टिनेंट, राइट। ये इतनी डिटेल इसकी जानने की जरूरत आपको नहीं है बिकॉज अगेन दे आर नॉट फाउंड इन इंडिया। इनके लिए थ्रेट्स क्या है, IUCN की रेड लिस्ट में, एंडेंजर्ड लिस्ट में लाई करते हैं। थ्रेट्स बेसिकली सबके लिए डिफरेंट डिफरेंट होते ही हैं, आपको पता ही है, जैसे हमने अभी लास्ट में कुछ डिस्कस किया था। सो इसी तरीके से इनके भी थ्रेट्स यहाँ पे मेंशन है, यू कैन रीड अबाउट इट बट नॉट इम्पॉर्टेंट। देन दिस इज द पिक्चर ऑफ द फेरेट, ओके। यहाँ पे ये बताया हुआ है, इट इज सक्सेसफुली क्लोन्ड अ फेरेट यूजिंग फ्रोजन सेल्स फ्रॉम एन एनिमल दैट डाइड मोर देन 30 years अगो। दिस इज द फर्स्ट टाइम एनी नेटिव एंडेंजर्ड स्पीशीज हैव बीन क्लोन्ड इन द US। द फीमेल फेरेट हैज बीन नेम्ड एलिजाबेथ केन। ये इंपॉर्टेंट है आपके कि आपके जो डिफरेंट डिफरेंट ग्रासलैंड्स हैं उनमें डिफरेंट डिफरेंट एरियाज में किस नाम से बुलाया जाता है। सो वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड नॉर्थ अमेरिका में जो ग्रासलैंड्स हैं हम उन्हें किस नाम से बुलाते हैं, वी कॉल देम प्रेरीज। साउथ अमेरिका में जो ग्रासलैंड्स हैं उन्हें किस नाम से बुलाया जाता है, दैट इज नोन एज पैम्पास। एंड साउथ अफ्रीका में ग्रासलैंड्स आर नोन एज वेल्ड्स। इन रशिया दे आर कॉल्ड एज स्टेपीज एंड इन ऑस्ट्रेलिया दे आर कॉल्ड एज डाउन। सो जस्ट रिमेंबर दिस मैप, रिमेंबर द नेम्स, ये मैच द फॉलोइंग में ऑलरेडी UPSC पूछ भी चुका है एक से दो बार एंड दे कैन बी आस्ड अगेन। सो इन नॉर्थ अमेरिका आई रिवाइज इट अगेन फॉर यू, इन नॉर्थ अमेरिका दे आर नोन एज प्रेरीज, इन साउथ अमेरिका दे आर नोन एज पैम्पास, इन साउथ अफ्रीका दे आर नोन एज वेल्ड, इन रशिया दे आर नोन एज स्टेपीज एंड इन ऑस्ट्रेलिया दे आर नोन एज डाउन। देन मूविंग टू द नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट टॉपिक इज मंडोवी रिवर। सो दिस इज मंडोवी रिवर और महादेवी रिवर, बेसिकली इनके बीच में इट्स अ रिवर डिस्प्यूट बिटवीन विच ऑफ द टू स्टेट्स, ये आपको पता होना है। इट्स अ रिवर डिस्प्यूट बिटवीन कर्नाटका फ्रॉम वेयर इट ऑरिजिनेट्स एंड गोवा, राइट। गोवा में ये बेसिकली महादेवी रिवर ज्वारी रिवर के साथ मिलकर महादेवी रिवर और मंडोवी रिवर फॉर्म करती है, राइट। सो महादेवी और महादेवी रिवर इज अ वेस्टवर्ड फ्लोइंग रिवर इमर्जिंग फ्रॉम कर्नाटका ओवर हियर, यू कैन सी इट इन द मैप फ्रॉम द भीमघाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी इन वेस्टर्न घाट्स ऑफ कर्नाटका। इट फ्लोज फ्रॉम कर्नाटका टू गोवा एंड देन टू द अरेबियन सी। मल्टीपल स्ट्रीम्स स्पेशली ज्वारी रिवर, सो ज्वारी रिवर जॉइंस महादेवी टू मेक मंडोवी रिवर। दिस इज इंपॉर्टेंट क्योंकि ये आपको पता होना चाहिए कि हमारी जो महादेवी रिवर है, महादेवी रिवर कहाँ से ऑरिजिनेट हो रही है, कर्नाटका से, राइट। कर्नाटका से फ्लो करके कहाँ जाती है, गोवा में। गोवा में इसके साथ कौन सी रिवर आके मिलती है, ज्वारी रिवर। ज्वारी रिवर मिलने के बाद इसका नाम क्या हो जाता है, मंडोवी रिवर, राइट। एंड इट्स अ डिस्प्यूट बिटवीन विच टू स्टेट्स, कर्नाटका एंड गोवा। इससे ज्यादा प्रीलिम्स में आई डोंट थिंक इट इज नेसेसरी फॉर यू। दिस कालसा बंदूरी नाला प्रोजेक्ट वाज प्रपोज इन कर्नाटका इन 1989 टू इम्प्रूव ड्रिंकिंग वाटर सप्लाई टू द 3 डिस्ट्रिक्ट्स, बेलगवी, धरवाड़ एंड गडगैग, एंड गोवा ऑब्जेक्टेड इट। सो तब से ही ये इशू उनका चल रहा है। लेट्स मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक, अगेन रिलेटेड टू द बायोडाइवर्सिटी, बट दिस बायोडाइवर्सिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट। जो हम स्पीशीज की बात करने जा रहे हैं वो इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि वो इंडिया में मिलती है और इंडिया में भी बहुत ही लिमिटेड प्लेसेज में मिलती है। सो इट इज फाउंड इन बिहार एंड असम। इंडिया के बाहर कहाँ पे मिलती है, कंबोडिया। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो वी आर टॉकिंग अबाउट द एडजंक्ट स्टॉक, इसे और भी क्या बोलते हैं, इट इज ऑल्सो नोन एज हगरीला। इन असम इट इज नोन बाय द नेम हगरीला। सो वंस फाउंड अक्रॉस द साउथ एंड साउथ ईस्ट एशिया, पहले ये बहुत ज्यादा एरिया में फाउंड होती थी। द ग्रेट एडजंक्ट इज वन ऑफ द मोस्ट थ्रेटन्ड स्टॉक स्पीशीज इन द वर्ल्ड, लोकली नोन एज गरुड़ा इन बिहार एंड हगरीला इन असम, एज आई टोल्ड यू। हेल्प फार्मर्स बाय किलिंग रेट्स एंड अदर फार्म पेस्ट, बेसिकली इट्स अ स्केवेंजर स्पीशीज, इट फीड्स ऑन द डेड एंड स्केवेंजर्स और द वेस्ट बेसिकली। सो इट इज लिस्टेड एज द एंडेंजर्ड स्पीशीज इन IUCN एंड लिस्टेड अंडर शेड्यूल 4 ऑफ द इंडियन वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972, फाउंड इन कंबोडिया, असम एंड बिहार। ये हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, इंडिया में सिर्फ दो स्टेट्स हैं, असम एंड बिहार, एंड वर्ल्ड में इंडिया और कंबोडिया, राइट। इनका नाम कहाँ से आता है, दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट दैट दे हैव ड्राइव्ड देयर नेम्स फ्रॉम द स्टिफ सोल्जर लाइक गेट, ओके। एस्टिमेटेड ग्लोबल पॉपुलेशन इज अराउंड 800 to 1200 एंड हैज फॉलन इन द ईयर्स लार्जली ड्यू टू द इंजेक्शन ऑफ प्लास्टिक्स। मैंने जैसे कि आपको बताया, दीज आर द स्केवेंजर्स, ये जो भी हमारे पाइल्स ऑफ बेसिकली वेस्ट, आप जहाँ पे भी वेस्टलैंड्स जो भी होते हैं, नॉट वेस्टलैंड एक्चुअली, द गार्बेज पाइल्स जहाँ पे भी होते हैं, ये वहाँ पे दे ट्राई टू गो देयर एंड सर्च फॉर द फूड्स
and because of that, because of the increase in plastic over there, they are dying at a very fast pace. इनके अगेंस्ट में इन्हें सेव करने के लिए देर इज़ अ स्पेशल लाइक नॉन देर इज़ अ स्पेशल ऑर्गेनाइजेशन, वी विल डिस्कस इट इन द नेक्स्ट स्लाइड. सो ये इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं. दिस इज द समरी. द ग्रेटर रेडजंग स्टोन लोकली नोन एज हंगरीला और इन बिहार इट्स अ डिफरेंट नेम इज कैटेगराइज्ड एज द एंडेंजर्ड स्पीशीज इन आईयूसीएन लिस्ट. इट रिसाइड्स ओनली इन द स्टेट ऑफ असम एंड बिहार इन इंडिया एंड कंबोडिया. देर आर एस्टिमेटेड 1200 सो 800 टू 1200 इंडिविजुअल्स रिमेनिंग ग्लोबली विद असम हार्बरिंग 70 to 80% ऑफ द पॉपुलेशन. असम हैज द हाइएस्ट पॉपुलेशन ऑफ हंगरीलाज और द ग्रेटर एडजंग एंड इट इज अराउंड 75 to 80%. इट इज अ लार्ज बर्ड विद इट्स लार्ज डल ऑरेंज बिल एंड ग्रे ब्लैक एंड वाइट प्लमेज. इट इज अ कार्निवोर एंड स्केवेंजर. इट इज लेफ्ट बिट ऑफ डेड एनिमल्स इन इट्स नेस्ट. इसके अलावा इसे एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है इसके बारे में, इन्हें बोन ईटर्स भी कहा जाता है. हंगरीला का मतलब ही ये होता है इट्स अ बोन ईटर्स, क्योंकि ऐसा माना जाता है जब दे ईट जो भी अपने प्रे को खाते हैं दे डोंट इवन लीव द बोन्स बैक, राइट, दे इवन ईट्स द बोन्स. सो हे यू कैन सी ग्रेटर एडजंग दे आर नेम्ड आफ्टर द मिलिट्री ऑफिसर लाइक गिल्ड, जो हम बात कर चुके हैं. दे आर ऑल्सो कॉल्ड एज हंगरीला इन असम विच मीन्स बोन सोलर्स, राइट, नॉट ईटर्स, एक्चुअली बोन सोलर्स, एज दे आर नॉन टू कंज्यूम कार्कसिस कम्प्लीटली. यहाँ पे इनके बारे में सब कुछ बताया गया है. द थिंग विच आई वॉज टॉकिंग इज दिस इज द इम्पॉर्टेंट थिंग. एक हंगरीला आर्मी है असम में. इट्स अ वॉलंटियर ग्रुप ऑफ वीमेन लेड बाय पूर्णिमा देवी बर्मन. सो दिस इज इम्पॉर्टेंट. हु इज लीडिंग दिस ग्रुप? पूर्णिमा देवी बर्मन. दिस ब्रिगेड वर्क्स टूवर्ड्स कंजर्विंग द बर्ड एंड इट्स नेस्टिंग साइट इन असम, राइट. दे इवन सेलिब्रेट कि जब इनके यहाँ पे, जैसे अगर आपके यहाँ पे नॉर्थ इंडिया में जनरली जैसे होता है कि अगर कोई भी बच्चा होता है तो कुआ पूजन एंड ऑल्सो देर इज अ प्रॉपर फेस्टिवल. सो दे ऑल्सो डू द सेम थिंग फॉर द ग्रेटर एडजंक्ट. दे अगर वहाँ पे कोई भी बर्थ होता है, ये जिन्हें प्रोटेक्ट करके रख रहे हैं हंगरीलास को, सो दे सेलिब्रेटेड एज अ फेस्टिवल ओवर देयर. उस पूरे देर आर मैनी विलेजेस इन असम विच आर डूइंग दिस. नाउ मूविंग टू द नेक्स्ट टॉपिक. नेक्स्ट टॉपिक एक बहुत ही पीटी स्पेसिफिक छोटा सा टॉपिक है. वॉट इज दिस गीगावाट क्लब? गीगावाट क्लब, फर्स्ट ऑफ ऑल, इट्स एन अनऑफिशियल टैग. इट इज गिवन टू होम? इट इज गिवन टू द कंट्रीज हु हैव अ इंस्टॉल्ड कैपेसिटी टू प्रोड्यूस 1 gigawatt ऑफ सोलर पावर. सो वॉट इज गीगावाट क्लब? गीगावाट क्लब इज अ अनऑफिशियल टैग दैट इज बींग गिवन टू द कंट्रीज हु हैव द इंस्टॉल्ड कैपेसिटी टू प्रोड्यूस 1 gigawatt ऑफ सोलर पावर. सो अभी ये न्यूज में क्यों था? देर आर टोटल 37 कंट्रीज विच आर अंडर दिस गीगावाट क्लब एंड आउट ऑफ दीज 37 कंट्रीज ओनली 2 आर फ्रॉम अफ्रीकन कॉन्टिनेंट एंड दोज 2 कंट्रीज आर साउथ अफ्रीका एंड इजिप्ट, राइट. सो ओनली दीज 2 कंट्रीज आर देयर विच आर अंडर द गीगावाट क्लब एंड इट इज बींग एस्टिमेटेड दैट द अफ्रीकन कॉन्टिनेंट हैज द हाइएस्ट पोटेंशियल टू प्रोड्यूस मोर सोलर एनर्जी, क्योंकि एक तो इक्वेटोरियल जोन में लाई करता है उनका बहुत सारा एरिया. अपार्ट फ्रॉम दैट दे हैव ऑल्सो इट इज बींग एज्यूम्ड दैट दे कैन प्रोड्यूस अ लॉट मोर नंबर ऑफ हाइड्रोजन और ग्रीन हाइड्रोजन दैट वी कॉल राइट नाउ. सो वी विल सी वट इज ग्रीन हाइड्रोजन, वट आर द डिफरेंट काइंड ऑफ हाइड्रोजन एक्चुअली एंड वट इज दिस ग्रीन हाइड्रोजन. सो 9 मोर अफ्रीकन कंट्रीज रैम्पिंग अप सोलर कैपेसिटी, मोर पार्ट ऑफ गीगावाट क्लब. अल्जीरिया मे बी द थर्ड शोइंग द फास्टेस्ट प्रोग्रेस. सो नियरली हाफ ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन विदाउट एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, 591 मिलियन इन सब सहारन अफ्रीकन अकॉर्डिंग टू द इंटरनेशनल एनर्जी एसोसिएशन. सो बेसिकली हाफ ऑफ द वर्ल्ड पॉपुलेशन इज विदाउट एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, दैट इज 590 मिलियन एंड इट इज इन द सब सहारन अफ्रीकन रीजन. सो दैट इज वाई इट बिकम मोर इंपॉर्टेंट कि वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए वी शुड प्रमोट मोर एंड मोर सोलर एनर्जी, राइट. सो दिस इज द फर्स्ट एनुअल. ये आई डोंट थिंक इट इज दैट इंपॉर्टेंट. सोलर अफ्रीकन सोलर एनर्जी आउटलुक 2021 रिपोर्ट रिलीज बाय द अफ्रीकन सोलर इंडस्ट्री एसोसिएशन. सो दिस इज रिलेटेड टू अफ्रीका, इट इज नॉट रिलेटेड टू वर्ल्ड, इट इज नथिंग रिलेटेड टू इंडिया, राइट. सो यू कैन स्किप दीज काइंड ऑफ फैक्ट्स. इवन द एज पर द न्यू रिपोर्ट जो भी इन्होंने चीज़ें बताई हैं वो भी हम स्किप कर सकते हैं. ग्रीन हाइड्रोजन आई एम नॉट टेकिंग इट बिकॉज इट इज मैंशनड हियर, बट आई एम टेकिंग इट क्योंकि हमारा नेशनल हाइड्रोजन मिशन के बारे में अभी करंटली पिछले एक मंथ में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में रहे. सो विल बी डिस्कसिंग द वट आर द डिफरेंट 3 काइंड्स ऑफ हाइड्रोजन. सो देर आर 3 काइंड्स ऑफ हाइड्रोजन. वन इज ग्रे, द अदर इज ब्लू एंड द थर्ड वन इज ग्रीन हाइड्रोजन. सो ग्रे हाइड्रोजन क्या होती है? बेसिकली ग्रे हाइड्रोजन इज बींग प्रोड्यूस्ड फ्रॉम द फॉसिल फ्यूल्स. सो फॉसिल फ्यूल से प्रोड्यूस जो हम करते हैं उसे हम लोग क्या बोलते हैं? ग्रे हाइड्रोजन. इनके जो बाई प्रोडक्ट्स होते हैं वो क्या होते हैं? CO2.
रिमेंबर दिस, इसका बाई प्रोडक्ट है CO2, ब्लू हाइड्रोजन का बाई प्रोडक्ट है कार्बन मोनोऑक्साइड एंड कार्बन डाइऑक्साइड बोथ, राइट। सो सोर्स फ्रॉम फॉसिल फ्यूल्स एमिशन बाई प्रोडक्ट्स आर कैप्चर्ड एंड स्टोर्ड सो बेटर देन द ग्रे हाइड्रोजन। अब ग्रे और ब्लू हाइड्रोजन में फिर सर डिफरेंस क्या है अगर आप पूछें? सो ग्रे हाइड्रोजन में एज वी हैव टॉक्ड अबाउट, ग्रे हाइड्रोजन इज ऑल्सो बीइंग प्रोड्यूस्ड फ्रॉम फॉसिल फ्यूल एंड द ब्लू हाइड्रोजन इज ऑल्सो बीइंग प्रोड्यूस्ड फ्रॉम फॉसिल फ्यूल्स। तो बेसिकली इट्स अ कि हम हाइड्रोजन प्रोड्यूस करने के लिए वी यूज फ्यूल सेल, फ्यूल सेल को चलाने के लिए वी नीड इलेक्ट्रिसिटी एंड दैट इलेक्ट्रिसिटी इज कमिंग फ्रॉम वेयर, इट इज कमिंग फ्रॉम फॉसिल फ्यूल, राइट। सो अगर फॉसिल फ्यूल से आ रही है तो वहां पे आपका बाई प्रोडक्ट CO2 रहा होगा, बट अगर ब्लू हाइड्रोजन की बात करते हैं तो उसमें हम कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन और कार्बन को हम एब्जॉर्ब कर लेते हैं डिफरेंट डिफरेंट मेथड्स के थ्रू। सो दैट इज वाई ग्रे हाइड्रोजन से बेटर है आपकी ब्लू हाइड्रोजन, एंड जो सबसे अच्छी हाइड्रोजन मानी जा रही है दैट इज द ग्रीन हाइड्रोजन। ग्रीन हाइड्रोजन क्या होता है? इट इज बींग जनरेटेड फ्रॉम द रिन्यूएबल एनर्जी लाइक सोलर एंड विंड। सो बेसिकली द इलेक्ट्रिसिटी दैट इज यूज टू रन द फ्यूल सेल टू जनरेट हाइड्रोजन दैट विल बी कमिंग, दैट इलेक्ट्रिसिटी विल बी कमिंग फ्रॉम वेयर? फ्रॉम द रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज, एंड दोज रिन्यूएबल एनर्जी सोर्सेज कैन बी इन द फॉर्म ऑफ सोलर एंड विंड। सो इलेक्ट्रिसिटी स्प्लिट्स वाटर इनटू हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। सो इसके जो बाई प्रोडक्ट्स रहेंगे, हम इसके बाई प्रोडक्ट्स क्या हैं? वाटर एंड वाटर वेपर्स, राइट। देर विल बी नो एमिशन ऑफ CO2 और CO। सो कार्बन, अब देखो ग्रे में क्या निकल रहा है, ग्रे में इफ यू टॉक अबाउट ग्रे एंड ब्लू बोथ आर फ्रॉम फॉसिल फ्यूल, यहाँ पे आपका CO2 रिलीज होता है, यहाँ पे आपका CO एंड CO2 रिलीज होता है, राइट। एंड देन ग्रीन हाइड्रोजन, ग्रीन हाइड्रोजन इज फ्रॉम रिन्यूएबल एनर्जी, एंड यहाँ पे जो बाई प्रोडक्ट्स हैं दैट इज वाटर ओनली। सो इट इज द बेस्ट सोर्स ऑफ एनर्जी एंड एफिशिएंसी भी ज्यादा होती है हाइड्रोजन की। सो राइट नाउ देर आर टॉक्स दैट द वी शुड शिफ्ट टुवर्ड्स, इंस्टेड ऑफ द इलेक्ट्रिक व्हीकल वी शुड शिफ्ट टुवर्ड्स द हाइड्रोजन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स, राइट। होगा वो भी इलेक्ट्रिक व्हीकल ही, नो डाउट इन दैट, बट उसकी जो इलेक्ट्रिसिटी होगी वहां पे, जो इलेक्ट्रिसिटी के थ्रू हम फ्यूल सेल के थ्रू वहां पे हम हाइड्रोजन प्रोड्यूस करेंगे एंड दैट हाइड्रोजन विल एक्ट एज अ फ्यूल। देन द नेक्स्ट ऑर्गेनिज्म दैट वाज इन द न्यूज वाज ब्लैक नेक्ड क्रेन्स। सो ब्लैक नेक्ड क्रेन्स आर साइटेड इन द मानस नेशनल पार्क। मानस नेशनल पार्क कहाँ पे है आपका? असम में, राइट। सो इन सब क्वेश्चनों से देखो, इसमें दो चीजें हम एक साथ कवर करते जा रहे हैं बहुत सारे टॉपिक्स में, जस्ट डू रिमेंबर दिस काइंड ऑफ थिंग्स कि हम या तो कोई ना कोई वाइल्ड लाइफ सेंचुरी या बर्ड सेंचुरी या नेशनल पार्क या कुछ ना कुछ ऐसा चीज कवर कर रहे हैं, साथ में एक बायोडाइवर्सिटी स्पीशीज कवर कर रहे हैं, क्योंकि एंड में एक साथ सारी बायोडाइवर्सिटी स्पीशीज को याद करना इट बिकम्स अ वेरी कम्बरसम टास्क, राइट। सो ब्लैक नेट क्रेन्स वर साइटेड इन द कंट्री साइड ऑफ द आउटस्कर्ट्स ऑफ पनबरी रेंज ऑफ मानस नेशनल पार्क फॉर द फर्स्ट टाइम एवर रिकॉर्डेड इन आसाम। दे आर नेवर फाउंड इन आसाम बिफोर दैट, सो इट इज द फर्स्ट टाइम दैट दे हैव बीन फाउंड इन द आसाम, राइट। इन द इट इज अ मीडियम साइज क्रेन दैट ब्रीड्स ऑन द तिब्बतियन प्लेटू एंड रिमोट पार्ट्स ऑफ इंडिया एंड भूटान। सो बेसिकली ब्लैक नेट क्रेन कहाँ पे मिल सकती हैं? तिब्बतियन प्लेटू, इंडिया एंड भूटान। दे हैव बीन मोस्टली रिकॉर्डेड इन द हाई एल्टीट्यूड्स ऑफ जिमथांग एंड संगती वैली इन वेस्टर्न पार्ट्स ऑफ अरुणाचल प्रदेश इन इंडिया। सो जनरली ये अभी तक आसाम में पाई जाती थी। इंडिया की जब हम बात करते हैं तो अभी हमने देखा कि पहले तो तीन कंट्रीज हैं, तिब्बतियन प्लेटू, इंडिया एंड भूटान। इंडिया में कहाँ पे मिलते थे? इंडिया में मिलते थे अरुणाचल प्रदेश में, राइट। अरुणाचल प्रदेश के बाद फर्स्ट टाइम दे हैव बीन साइटेड इन द असम, राइट। लोकल्स ऑफ पनबरी हैव नेम्ड द बर्ड एज डियो कॉर्चोन। इसका मीनिंग क्या होता है? डियो इज रिलेटेड टू द गॉड एंड माइथोलॉजी एंड कॉर्चोन मीन्स क्रेन, सो बेसिकली गॉड्स क्रेन। IUCN लिस्ट में दीज आर नॉट इवन थ्रेटन्ड, इट इज लिस्टेड इन अपेंडिक्स वन ऑफ द साइट्स बेसिकली, सो दैट देर इज नो इलीगल ट्रेड इन द ब्लैक नेट क्रेन्स। अ फेस्टिवल इन भूटान सेलिब्रेट्स द बर्ड, देर इज अ फेस्टिवल इन भूटान विच सेलिब्रेट्स द बर्ड एंड इट इज अ, दिस इज इंपॉर्टेंट पॉइंट, इट इज अ स्टेट बर्ड ऑफ विच स्टेट? यूनियन टेरिटरी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। सो जम्मू एंड कश्मीर वॉज अ स्टेट बिफोर, बट आफ्टर द चेंज इन द आर्टिकल 370 इट हैज बीन चेंज एज द यूनियन टेरिटरी, सो इट इज अ स्टेट बर्ड ऑफ द इंडियन यूनियन टेरिटरी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। देन मूविंग टू द नेक्स्ट टॉपिक, इंटरनेशनल कमीशन ऑन लार्ज डैम्स, ICOD। सो इट्स एन इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, इंटरनेशनल नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन डेडिकेटेड टू द शेयरिंग प्रोफेशनल इंफॉर्मेशन एंड नॉलेज ऑफ द डिजाइन कंस्ट्रक्शन मेंटेनेंस एंड इम्पैक्ट ऑफ लार्ज डैम्स, राइट। सो अभी इसकी कॉन्फ्रेंस थी सस्टेनेबल डेवलपमेंट ऑफ डैम्स एंड रिवर बेसिस, दैट वॉज कंक्लूडेड इन दैट हेल्ड इन न्यू दिल्ली। इट्स अ इवेंट इन न्यू दिल्ली फ्रॉम 24th to 27th February। इट वॉज ऑर्गेनाइज बाय होम, इट वॉज ऑर्गेनाइज बाय इंटरनेशनल कमीशन ऑन लार्ज डैम्स इन कोल्ड, सेंट्रल वाटर कमीशन, डैम रिहेबिलेशन इंप्रूवमेंट प्रोजेक्ट ड्रिप बेसिकली,
एंड नेशनल हाइड्रोलॉजी प्रोजेक्ट इज हैज़ ऑर्गेनाइज दिस सस्टेनेबल डेवलपमेंट ऑफ डैम्स एंड रिवर बेसिन, राइट। सो बस ये आपको पता होना चाहिए दैट इट्स एन इंटरनेशनल नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन फाउंड इन 1928 वेयर इट इज़ हेडक्वार्टर नॉट नेसेसरी। जनरली ऐसे क्वेश्चन नहीं पूछे जाते हैं और आप सारी ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर्स याद करेंगे देन इट विल बी अ वेरी टफ थिंग टू डू, सो आई वुड रिकमेंड टू लीव सच काइंड ऑफ थिंग्स। Key highlights of the inaugural speech: India reiterates its wish to diversify its energy basket with more non-fossil fuels such as hydro, solar, wind and bioenergy. Commitments of India to the Paris Climate Agreement: India's per capita income is 1/3 of the world average. This fact is important. This can be used directly in your mains. अब ये important क्यों है ये fact? देखो, India की जो per capita income है, that is 1/3 of the world average. But still, India is in line with the टारगेट्स जो उन्होंने पेरिस एग्रीमेंट में बात की है एंड दे आर ऑल्सो ऑन ट्रैक फॉर टू प्रिवेंटिंग ग्लोबल टेम्परेचर फ्रॉम राइजिंग अबव 2 डिग्री सेल्सियस। सो इंडिया इज इन अ डेवलपिंग स्टेट, जहाँ पर कैपिटा इनकम 1/3 होने का मतलब क्या है कि अभी इंडिया एक डेवलपिंग स्टेट में है। इंडिया के लोगों की पर कैपिटा इनकम बढ़ेगी तो उनकी एनर्जी कंजप्शन इंक्रीज होगी, एनर्जी कंजप्शन इंक्रीज होगी तो ग्रीन हाउस गैस एमिशन इंक्रीज होंगे, साथ में ग्रीन हाउस गैस एमिशन इंक्रीज होंगे तो ग्लोबल टेम्परेचर शुड राइज। बट स्टिल India is following a path which is in line, right? So being a developed country, India is doing a lot. So these kind of facts can be directly quoted in your mains and essays, okay? Flagship program of Ministry of Jal Shakti, namely the DRIP, has highlighted its aim was to improve the safety and operational performance of large dam and their appurtenances structures. So this is also important ki unka jo main aim hai drip ka, that is important because sometimes UPSC asks such kind of things. Ek to dekho ye kiske andar hai, yahan pe aapko 3 facts samajh mein aane chahiye. So dam rehabilitation improvement project drip, it is under Ministry of Jal Shakti, right? And its aim, its aim is to improving the safety and operational performance of large dams and their structures. Then we talk about the National Hydrology Project with the World Bank assistance will be presented to the global dam community. Dam Safety Bill, as you all know, India has already passed a Dam Safety Bill which provides for the proper surveillance, inspection, operation and maintenance of all dams in India. Special sessions of the following topics like the key highlights of 4-day conference, innovation financing of dam projects, use of geosynthetics in dam engineering, besides 6 workshops on numerical analysis of dams. So you can read all these facts, but they are actually not that important, so you can skip also, but if you want to read you can download the slides. Then we move to the next topic, and next topic is talking about the Kralapat Wildlife Sanctuary, where it is located. Kralapat Wildlife Sanctuary is located in Odisha, right? So Kralapat Wildlife Sanctuary is located where? It is located in Odisha. What are the features? The undulated topography of the sanctuary with hills, valleys, perennial streams and deep water pools give it a unique charm, right? A beautiful waterfall. यहाँ पे एक waterfall important है, so ये याद रखना, पुरली झरन. पुरली झरन has been developed as a picnic spot, right? Rest of the things are not that important. News में किसान, the government of Odisha has taken various initiatives to preserve and conserve sanctuary for healthy wildlife population in order to strike a balance in the ecosystem, right? So बस आपको क्या यहाँ पे basically इस चीज को डालने का मेन पर्पस सिर्फ यही है, Kralapat Wildlife Sanctuary, इट इज लोकेटेड इन उड़ीसा, राइट। देन वी मूव टू द नेक्स्ट टॉपिक. नेक्स्ट टॉपिक इज समवट मिक्स बिटवीन द योर ज्योग्राफी सेक्शन एंड द एनवायरमेंट सेक्शन. सो वी आर टॉकिंग अबाउट द कॉफी कल्टिवेशन. कॉफी कल्टिवेशन व्हेन वी टॉक अबाउट, इट इज द इंडिया मोस्ट सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट बेवरेज इन इंडिया आफ्टर टी. एज यू ऑल नो, फर्स्ट बेवरेज इज टी एंड द सेकंड इज कॉफी. इंडिया में 2 तरीके की कॉफी होती है. सो ओनली 2 टाइप्स ऑफ कॉफी आर देयर इन इंडिया विच आर मेनली प्रोड्यूस्ड. इट इज इंडिजिनस टू एब्सिनियन प्लेटू ऑफ इथोपिया. कॉफी कहाँ से आई है ये आपसे पूछा जा सकता है कि इसका ओरिजिन कहाँ पे. ओरिजिन इज इन इथोपिया. इट वॉज बॉट इन इंडिया इन टू द बाबा बुदान हिल्स फ्रॉम अरेबिया एंड वॉज रेस्ड इन द बाबा बुदान हिल्स ऑफ कर्नाटका, राइट. सो कर्नाटका में इसे स्टार्ट किया गया था, ब्रिटिशर्स के टाइम पे आई थी इन द 17th century. सो ब्रिटिश प्लांटर्स एस्टेब्लिश लार्ज कॉफी एस्टेट्स नियर चिकमंगलोर इन कर्नाटका, मन्नारटोंडी, वायनाड एंड शेवरॉयज इन 1832 एंड नीलगिरीज इन 1839, राइट. सो दैट दिस इज द ऑर्डर बेसिकली. चिकमंगलूर, अगर हम क्रोनोलॉजिकली बात करें, चिकमंगलूर, मन्नारटोंडी एंड नीलगिरीज,
At present, more than 52,000 coffee gardens giving employment to 2.5 million persons exist in India. Then we talk about the Coffee Board of India. It was established by a constitutional act. ये इसमें important क्या है, कौन सी ministry के अंदर है, right? So Coffee Board of India is under Ministry of Commerce and Industry. Basically, there are four boards which are under Ministry of Commerce and Industry. I'll give you the list कि कौन कौन से हैं. We will also see the years in which they were formed under this ministry. Why I'm saying we will see the years, because ये काफ़ी बार न्यूज़ में रहते हैं, टी बोर्ड हो गया, कॉफ़ी बोर्ड हो गया, रबर बोर्ड हो गया. सो दीज बोर्ड्स आर ऑलवेज इन द न्यूज़ एंड दीज बोर्ड्स आर, यू शुड नो द क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर ऑफ दीज बोर्ड्स ऑल्सो. सो इट कम्प्राइजेज ऑफ सिक्स स्टेचुटरी कमिटीज एज पर कॉफी एक्ट. बोर्ड कम्प्राइज 33 मेंबर्स, द रिमेनिंग 31 मेंबरशिप इन वेरियस इंटरेस्ट सच एज दीज थिंग्स आर लाइक बेसिकली सेकेंडरी थिंग्स, नॉट इंपॉर्टेंट फ्रॉम योर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू. सो कंडीशंस फॉर द ग्रोथ, अगर हम बात करते हैं ज्योग्राफी के पार्ट की, सो नाउ दिस इज द ज्योग्राफी पार्ट की कॉफी के लिए बेसिकली कंडीशंस क्या चाहिए होती हैं. जनरली यूपीएससी आस्क लाइक ऑलमोस्ट एवरी ईयर और अल्टरनेट ईयर वन ऑफ द क्वेश्चंस विच इज रिलेटेड टू दीज काइंड ऑफ थिंग्स, आइदर इट्स शुगर केन, इट्स कॉफी. इस ईयर भी एक क्वेश्चन आया ऐसे ही. सो बेसिकली हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट इज रिक्वायर्ड टू प्रोड्यूस कॉफी और टू ग्रो कॉफी. टेम्परेचर बिटवीन 15 डिग्री सेल्सियस एंड 28 डिग्री सेल्सियस, दैट इज वाई वेयर दे आर ग्रोन इन द वेस्टर्न घाट एरिया, right, and not on the hilly areas like tea. Okay, rainfall is from 150 to 250 centimeter, well drained, rich friable loams containing good deal of humus and minerals like iron and calcium are ideal for coffee cultivation. Dry weather is necessary at the time of ripening of berries. The crop is not tolerant to frost and snowfall. This is important, that the crop, the coffee crop is not tolerant to frost and snowfall. That is why we say that we need frost free and snow free days. और जैसे कि हमने यहाँ पे टेम्परेचर भी देखा, दैट इज 15 एंड 28 डिग्री सेल्सियस. सो ना ज़्यादा ठंड हो सकती है ना ज़्यादा गर्मी हो सकती है. सो ऐसा हमारे यहाँ पे इंडिया में कहाँ पे टेम्परेचर होता है, जनरली नियर द ओशियंस, कोस्टल एरियाज में. सो दैट इज वाई इट इज बींग ग्रोन इन द कर्नाटका रीजन. हाई टेम्परेचर ऑफ 30 डिग्री एंड स्ट्रॉन्ग सनशाइन हैंज जनरली ग्रोन अंडर शेडी ट्रीज इन द नॉर्दर्न एंड ईस्टर्न एस्पेक्ट्स ऑफ द हिल. सो हाई टेम्परेचर अबव 30 डिग्री इज ऑल्सो नॉट टॉलरेंट, यहाँ पे हम देख ही चुके हैं. सो इससे बचाने के लिए क्या किया जाता है कि शेडो रीजन में उन्हें ग्रो किया जाता है. सो दे आर ग्रोन इन द शेडी ट्रीज ऑफ द नॉर्दर्न एंड ईस्टर्न एस्पेक्ट्स ऑफ द हिल. एंड प्रोलॉन्ग ड्रॉट इज नॉट गुड, क्योंकि यहाँ पे हमने जो रेनफॉल देखी 150 सेंटीमीटर टू 250 सेंटीमीटर. सो यहाँ पे इस क्रॉप के लिए विच आर द थ्री थिंग्स दैट आर नॉट टॉलरेंट. सो फर्स्ट ऑफ ऑल इट रिक्वायर्स हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट. ये आपको समझ आ गया कि इसमें हॉट एंड ह्यूमिड क्लाइमेट चाहिए. ह्यूमिडिटी शुड बी मोर, ह्यूमिडिटी मतलब ड्रॉट, एक थोड़ा वाटर कंटेंट होना चाहिए. देन वी टॉक अबाउट कि टेम्परेचर कितना होना चाहिए, सर 15 टू 28 डिग्री सेल्सियस होना चाहिए. रेनफॉल 150 टू 250 सेंटीमीटर होनी चाहिए. फिर किस, वट इज द ड्राई वेदर इज नेसेसरी एट द टाइप ऑफ राइपनिंग ऑफ बेरीज, राइट? सो देर शुड बी नो रेनफॉल एट द टाइम ऑफ राइपनिंग ऑफ बेरीज. एंड वट आर दे नॉट टॉलरेंट टू, दे आर नॉट टॉलरेंट टू फ्रॉस्ट एंड स्नोफॉल. हाई टेम्परेचर ऑफ 30 डिग्री सेल्सियस, दैट्स वाई दे आर ग्रोन इन द शेडी एरियाज एंड प्रोलॉन्ग्ड ड्रॉट. स्टेगनेंट वाटर इज ऑल्सो नॉट टॉलरेटेड, हैंस ग्रोन ऑन हिल स्लोप्स एट एन एलिवेशन फ्रॉम 600 टू 16 मीटर्स अबव द सी विलेज. आपने देखा होगा बेसिकली इसीलिए जो भी हिल स्लोप्स पे टेरेस फार्मिंग की जाती है, सो दैट कि वाटर स्टेगनेंट ना रहे, वाटर आएगा तो नीचे चला जाए, बिकॉज स्टेगनेंट वाटर इज, कॉफी इज ऑल्सो नॉट टॉलरेंट टू स्टेगनेंट वाटर, राइट? कॉफी कल्टिवेशन रिक्वायर्स प्लेंटी ऑफ चीप एंड स्किल्ड लेबर फॉर वेरियस ऑपरेशन इंक्लूडिंग सोइंग, ट्रांसप्लांटिंग, बोथ इन टी एंड कॉफी. इफ वी टॉक अबाउट अ प्लेंटी ऑफ चीप एंड स्किल्ड लेबर इज रिक्वायर्ड, देन इफ यू टॉक अबाउट द प्रोडक्शन स्टेटिक्स, मैंने आपको बताया कि इंडिया में सिर्फ दो ही टाइप की कॉफी होती है मेजरली, दैट इज अरेबिका एंड रोबस्टा. सो 49% ऑफ द एरिया इज कवर्ड अंडर अरेबिका एंड 51% ऑफ द एरिया इज कवर्ड अंडर रोबस्टा एंड 70% ऑफ द टोटल कॉफी प्रोडक्शन इज डन इन कर्नाटका, राइट? सो कर्नाटका इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर, अबाउट 70% ऑफ द टोटल कॉफी प्रोडक्शन एंड 60% ऑफ द एरिया अंडर कॉफी इन इंडिया इज इन कर्नाटका. सो पूरे इंडिया का जो 60% एरिया है दैट इज ग्रोइंग कॉफी इज इन कर्नाटका एंड द प्रोडक्शन इज 70%, राइट? सो इवन इफ यू सी दैट द प्रोडक्शन इन कर्नाटका इज हायर एज कम्पेयर टू द एरिया. देन दीज आर द फोर और फाइव सेचुरेटरी कमोडिटी बोर्ड्स अंडर द डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स और द मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स एज वी हैव सीन. सो दीज फाइव बोर्ड्स आर टी, कॉफी, रबर, स्पाइसेस एंड टबैको. टी, कॉफी, रबर, स्पाइसेस एंड टबैको. सो सबसे पहला अभी हमने देखा जो कॉफी बोर्ड था, दैट वॉज फॉर्मड इन 1942. देन वी फॉर्म एट द टाइम ऑफ इंडिपेंडेंस रबर एक्ट के थ्रू रबर बोर्ड वॉज फॉर्म्ड. देन वी हैव द टी एक्ट के थ्रू टी बोर्ड वॉज फॉर्म्ड.
टी बोर्ड वॉज फॉर्म वैन इन 1953, देन टबैको बोर्ड वॉज फॉर्म इन 1975, एंड स्पाइसिस बोर्ड वॉज द लास्ट दैट इज बींग फॉर्म इन 1986. सो दीज आर द फाइव बोर्ड्स एंड दिस इज द क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर. द फर्स्ट इज कॉफी, देन वी सी द रबर, देन टी, देन टोबैको, एंड एट लास्ट वी सी द स्पाइस. मिनिस्ट्री आपको पता होनी चाहिए कौन सी मिनिस्ट्री के अंडर है. देन अगेन वन मोर स्पीशीज, दैट इज द करकल स्पीशीज. इट इज रिसेंटली इन द न्यूज. नेशनल बोर्ड ऑफ वाइल्ड लाइफ एंड द मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज हैव इंक्लूडेड करकल इन द लिस्ट ऑफ क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशीज. सो ये चीज इंपॉर्टेंट है कि क्या ये IUCN की IUCN इसे क्रिटिकली एंडेंजर्ड मानता है? नो. बट इंडिया में नेशनल बोर्ड फॉर वाइल्ड लाइफ, हु गिव्स द रेटिंग इन इंडिया? नेशनल बोर्ड फॉर वाइल्ड लाइफ एंड द मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्ट एंड क्लाइमेट चेंज हैव इंक्लूडेड कराकल इन द लिस्ट ऑफ क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशीज. सो दिस इज इंपॉर्टेंट. ये ऐसा नहीं है कि ऑल ओवर द वर्ल्ड इफ यू टॉक अबाउट द कराकल दैन दे आर क्रिटिकली एंडेंजर्ड. नो. बट इन इंडिया येस दे आर. सो दे आर स्लेंडर मीडियम साइज वाइल्ड कैट्स. बेसिकली दे बिलोंग टू द कैट फैमिली ओनली. द आइकॉनिक ईयर्स गिव द एनिमल इट्स नेम कराकल, विच कम्स फ्रॉम द टर्किश वर्ड कराकुलक मीनिंग ब्लैक ईयर्स. राइट. सो इनके जो नेम है कहाँ से ड्राइव होता है? इट इज ड्राइव फ्रॉम द टर्किश वर्ड कराकुला विच मीन्स ब्लैक ईयर्स. राइट. इसमें काफी सारी चीजें हिस्ट्री से रिलेटेड भी हैं. सो दैट्स व्हाई दिस स्पीशीज बिकम वेरी इंपॉर्टेंट. और रिसेंटली हमने इसे क्रिटिकली एंडेंजर्ड में इंक्लूड भी किया है. सो इन इंडिया इट इज कॉल्ड शिया घोष. शिया घोष क्या है? इट्स अ पर्शियन नेम दैट ट्रांसलेट्स एज ब्लैक ईयर. सो टर्किश वर्ड इज कराकल, जो इसे वर्ल्ड में जिसके नाम से जाना जा सकता है, जाना जाता है. इंडिया में किस नाम से जाना जाता है? इंडिया में इट इज नोन बाय द नेम शिया घोष. शिया घोष इज बेसिकली अ पर्शियन वर्ड दैट ट्रांसलेट्स टू ब्लैक ईयर ओनली. अ संस्कृत फेबल एग्जिस्ट अबाउट अ स्मॉल वाइल्ड कैट नेम दीर्घाकर्ण और लॉन्ग ईयर्ड. राइट. इट इज एस्टेब्लिश बाय द रोबस्ट बिल्ड, लॉन्ग ईयर, शॉर्ट फेस, लॉन्ग टफ्टेड ईयर्स एंड लॉन्ग कैनाइन टीथ. द कराकल इज एन एल्यूसिव प्राइमरी नॉक्टर्नल एनिमल. दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, इट्स एन नॉक्टर्नल एनिमल. ये कहाँ कहाँ पे मिलता है? इफ यू टॉक अबाउट, दे आर फाउंड इन अफ्रीका, मिडल ईस्ट, सेंट्रल एंड साउथ एशिया. सो बेसिकली अफ्रीका एंड एशिया में पाया जाता है. एशिया में ऑलमोस्ट सारी जगह पे पाया जाता है, मिडल ईस्ट, सेंट्रल एंड साउथ एशिया, एक्सेप्ट फॉर द नॉर्थ एशिया. इन इंडिया इसकी अगर हम इंडिया में बात करते हैं, देन इट इज बींग रिपोर्टेड फ्रॉम ओनली थ्री स्टेट्स. विच आर द थ्री स्टेट्स? दैट इज MP, मध्य प्रदेश, गुजरात, राजस्थान. सो मध्य प्रदेश, गुजरात एंड राजस्थान, ऑलमोस्ट इफ यू सी द इन लोकेशन से आपको आइडिया लग जाएगा दैट इट इज जनरली फाउंड इन द ड्राई एरियाज. राजस्थान, मध्य प्रदेश एंड गुजरात. राइट. सो मेजर थ्रेट इज द इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स, लॉस ऑफ हैबिटेट्स एंड कैप्चर टू बी सोल्ड एज एक्सॉटिक पेट्स. दिस इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट, इट इज बींग कैप्चर टू बी सोल्ड एज एक्सॉटिक पेट्स. कंजर्वेशन स्टेटस IUCN में कराकल्स आर लिस्टेड एज लीस्ट कंसर्न. एज आई वॉज टेलिंग यू कि हमने अगर इन्हें क्रिटिकली एंडेंजर्ड माना है तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये पूरे वर्ल्ड में क्रिटिकली एंडेंजर्ड है. बिकॉज IUCN की रेड लिस्ट में दीज आर ओनली लीस्ट कंसर्न. दे आर फाउंड इन अ लॉट, they are found in large number in Africa and the other Asian countries, but in India they are not that much now. In India these are listed as critically endangered species. Significance of current listing, the listing of the caracal as critically endangered is expected to bring central funding to the conservation effort. Then the historical context I was talking about, the earliest evidence of caracal in the subcontinent come from an fossil dating back to the civilization of Indus Valley. राइट. सो दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कि इनकी अगर हम फॉसिल की बात करते हैं, इनकी एग्जिस्टेंस की बात करते हैं इंडिया में, सो इट इज एविडेंट दैट दे वर अवेलेबल ड्यूरिंग द टाइम ऑफ इंडस वैली 3000 to 2000 BC. अकॉर्डिंग टू द रेफरेंस हिस्टोरिकल एंड कल्चरल एक्सटेंट ऑफ अक्रेंस ऑफ कराकल इन इंडिया, द कराकल हैज ट्रेडिशनली बीन वैल्यूड फॉर इट्स लाइथिनेस एंड एक्स्ट्रॉर्डनरी एबिलिटी टू कैच बर्ड्स इन फ्लाइट. राइट. सो इनकी जो एक्स्ट्रॉर्डनरी जो एक चीज है, दे कैन कैच बर्ड्स वैन इवन वैन दे आर फ्लाइंग. सो दे कैन टेक अ वेरी हाई जंप ऑल्सो. इट वॉज अ फेवरेट कोर्सिंग एंड हंटिंग एनिमल इन द मिडिवल इंडिया. फिरोज शाह तुगलक एंड शिया घोषदार खाना, ही हैड शिया घोषदार खाना स्टेबल्स दैट हाउस लार्ज नंबर ऑफ कोर्सिंग कराकल. सो जैसे कि आपने देखा होगा कि हाउस हॉर्सेज वगैरह के लिए स्टेबल्स बनाए जाते हैं, उसी तरीके से फिरोज शाह तुगलक के टाइम में देवो शिया घोषदार खाना. शिया घोष हमने देखा कि इसका पर्शियन नेम है विच मीन्स ब्लैक ईयर ओनली. सो शिया घोषदार खानास बनाए जाते थे, स्टेबल्स बनाए जाते थे टू हाउस लार्ज नंबर ऑफ कोर्सिंग कराकल्स. इट इज ऑल्सो मैंशन इन द अबू फजल्स
अकबरनामा एज अ हंटिंग एनिमल इन द टाइम ऑफ अकबर। सो एज आई वॉज टेलिंग यू कि इसकी हिस्टोरिकल बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस है। सो हमने कहाँ से देखा, सबसे पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन में पाया जाता था, दैट्स अ हिस्टोरिकल थिंग। देन फिरोज शाह तुगलक ने इनके लिए स्टेबल्स बनाए थे जिन्हें हम शिया घोजदार खाना बोलते थे। देन अबुल फजल की अकबरनामा में भी इनकी हंटिंग के बारे में बात की गई थी, राइट। देन वी हैव द डिस्क्रिप्शन एंड इलस्ट्रेशंस ऑफ द करगल्स कैन बी फाउंड इन मिडिवल टेक्स्ट सच एज अनवरे शियाली, तूतक तूती नामा, खामसा ए निजामी एंड सहाना मे। द ईस्ट इंडियन कंपनीज रॉबर्ट क्लाइव इज सेड टू हैव बीन प्रेजेंटेड विद द कराकल आफ्टर ही डिफीटेड सिराजुद्दौला इन द बैटल ऑफ प्लासी। सो दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट। सो वैन इफ यू नो बैटल ऑफ प्लासी, बिफोर बैटल ऑफ बक्सर देर वॉज बैटल ऑफ प्लासी, जहाँ से हम बोलते हैं कि हमारी मॉडर्न हिस्ट्री संभव स्टार्ट होती है। सो ईस्ट इंडियन कंपनी के जो रॉबर्ट क्लाइव थे, आफ्टर ही डिफीटेड द सिराजुद्दौला फ्रॉम बंगाल इन द बैटल ऑफ प्लासी, ही वॉज गिवन और ही वॉज प्रेजेंटेड विद द कराकल, राइट। So it has a very historical significance. So that's all for today. These are the topics that we were supposed to discuss for today. Let's meet again next week and we will be discussing more topics related to the environment and ecology. Hope you enjoyed the video. Please do let us know in the comment section if you need anything else from our side. Thank you very much.